हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुशील कुमार और आप देख रहे हैं टेक्निकल ऑटोमोबाइल सर्विस। दोस्तों, आज की वीडियो ब्रेक के बारे में है कि ब्रेक जो है, रियर जो ब्रेक है वो उसको कैसे इंस्पेक्शन करते हैं, कैसे उसको हम जो इसके ब्रेक शू हैं उसको कैसे चेंज करते हैं। वो पूरी वीडियो आप देखना, उसमें मैंने एक एक स्टेप करके पूरा का पूरा पूरी डिटेल में बताया है कि आपको कोई भी परेशानी ना हो। अगर आपने इसके रियर शू चेंज करने हैं या उसकी इंस्पेक्शन करनी है तो आपको उसके बारे में कोई प्रॉब्लम ना आए। स्टेप बाय स्टेप मैंने पूरा का पूरा बताया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगेगी प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। और अगर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाकर ऑल पर कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ आपको उसी टाइम उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अभी आप देख सकते हो इसके जो है रियर शू उसको कैसे निकालना है। अगर आप इसको थोड़ा सा जाकर, जैसे मैंने अभी थोड़ा लगा रहा हूँ इसमें, जैसे ये देखिए थोड़ा सा थोड़ा लगाया, अगर ऐसे निकल जाता है तो बेस्ट है, ठीक है, निकल जाएगा तो अच्छा है। अगर नहीं ऐसे निकलता तो वो भी मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे निकालना है, क्योंकि ये तो आसानी से निकल गया। आप देख सकते हो मैंने बस एक दो सट लगाई और निकल गया। तो अभी इसमें देख सकते हो आप कितना रेस्ट है। तो आपने क्या करना, ये दोनों जो शेड है ना, आपने इसमें क्या करना है 12 नंबर का बोल्ट, ठीक है, ध्यान रखना 12 नंबर का बोल्ट वो लगाना है। तो स्पैनर से आप इसको टाइट कर देना, ठीक है। दोनों पहले एक कर देना, बाद में दूसरा कर देना, दोनों आपने धीरे धीरे इसको टाइट करना है। तो ये इसीलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि वो तो आसानी से निकल गया, अगर नहीं निकले तो उसका क्या प्रोसेस है वो भी मैं बता रहा हूँ। तो मैंने आपको बोला ना कि फुल डिटेल में बताऊँगा, तो इसलिए थोड़ा वीडियो ज़रूर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, लेकिन आपको मैं पूरी डिटेल में बताऊंगा कि कैसे इसकी फिटिंग करनी है, कैसे इसको रिमूव करना है। तो अभी आप देख सकते हो वो तो निकल गया था। तो अभी ये जो है जो एकदम टाइट है, तो मैं इसको ऐसे टाइट कर रहा हूँ, तो जो देख सकते हो ये बाहर आ रहा है। तो करना तो कुछ भी नहीं पड़ा, क्योंकि अगर हम ज़्यादा हथौड़ा लगाएंगे ना तो ये टूट भी सकता है। तो आपने बस ये क्या करना है, बोल्ट 2 ले लेना, अगर 2 नहीं है तो एक पहले नीचे इसको लगा लेना, बाद में ऊपर लगा लेना, जहाँ पहले ऊपर लगा लेना बाद में नीचे लगा लेना। इसको बस टाइट करते जाना है। अगर टाइट करते जाओगे जो जो हमारा ड्रम है वो बाहर आ जाएगा। तो आप देख सकते हो कितना बाहर आ गया। मैं फिर भी इसको टाइट कर रहा हूँ। तो ये तब तक टाइट करते रहना जब तक ये पूरा का पूरा बाहर ना आ जाए। तो आप देख सकते हो पूरा आपको पता चल जाएगा इस वीडियो में कि कैसे इसको टाइट करेंगे और ये बाहर आ जाएगा। अभी देखिए ये आसानी से ये भी बाहर आ गया, बस एक बोल्ट टाइट करने में। फिर अभी मैं इसकी इंस्पेक्शन बताता हूँ कि इंस्पेक्शन आपने ब्रेक जो शू है उसकी इंस्पेक्शन कैसे करनी है। तो आपने सारा देखना है, ऐसा नहीं। अभी देख सकते हो ऊपर से कितना मोटा है, ठीक है, लेकिन आप जे पॉइंट देखोगे ना इसका, तो ये एकदम से घिसा हुआ है। इसका मतलब ये लास्ट स्टेज पे है। अगर हम दूसरा देखें तो उसमें तो एकदम सही है, लेकिन आपने सारा का सारा ही देखना है, कहीं से भी ये कम ना हो। तो उसके बाद में अभी देख सकते हो जो इसके जो ड्रम है उसमें भी कितना ज़्यादा ये लाइनिंग लगी हुई है। तो इससे क्या करेगी, जो ब्रेकिंग की प्रॉब्लम आएगी, ब्रेक भी अच्छे से नहीं लगेगी और नॉइस भी करेगी ब्रेक, और साथ में क्या करेगी, कई बार ये बबलिंग भी करती है ब्रेक लगाते टाइम। तो आपने इन बातों का ध्यान रखना है, तो फिर ही इसको आपने चेंज कर देना है। तो अभी मैं इसके जो लेदर है वो भी रिमूव करूंगा, जिसको हम ब्रेक शू बोलते हैं, वो हम इसके चेंज कर देंगे, क्योंकि मैंने बताया ना आपको कि वो कितना ज़्यादा हो। तो अगर आप इसको एक बार कर उससे पूछ लेना, जैसे खरादी होते हैं ना बाहर, उनसे पूछ लेना। अगर वो कट लगा देते हैं तो ठीक है, अगर इसकी लिमिट है तो आप कट लगवा सकते हो, नहीं तो आप इसको रिप्लेस करना है ड्रम जो है इसका, ठीक है। मैं उसकी बात कर रहा हूँ, लेदर को मत कट लगाने लग जाना, क्योंकि वो नहीं लगेंगे, वो तो चेंज ही होंगे। तो अभी आप देख सकते हो इसके जो मैंने पिन के ऊपर जो स्प्रिंग लगे थे ना उसको निकाल दिया। उसके बाद में ये नीचे से इसको भी निकाल दिया, ठीक है। तो अभी मैं फिर से इसका जो नीचे वाला स्प्रिंग उसको निकालता हूँ, बाद में इसको ऊपर से निकालता हूँ। तो ऊपर से निकालने के बाद जो आप देख सकते हो कि इसको थोड़ा सा ऐसे ही साइड पे करके आप इसको निकाल देना। आप देख सकते हो पिन जो है, पिन मैंने दोनों निकाल ली। उसके बाद नीचे से जो स्प्रिंग था वो निकाल दिया। अभी जो इसके मैं लेदर है वो इसको थोड़ा सा साइड में करके निकालूंगा। ये देखिए अभी इसको निकाल दिया। उसके बाद में जो ब्रेक की थी, हैंड ब्रेक की, ठीक है, वो भी देखिए कितनी लूज़ है, ये भी थोड़ी सी टाइट कर लेना। तो ये अगर आसानी से ना निकले तो आप इसका क्या कर सकते, एक नोज़ प्लास आता है, नोज़ प्लास से इसको खींच कर लगा सकती हो, ठीक है। तो
तो आप इसको भी चेक कर लेना, इसकी जो वायर है वो भी चेक कर लेना, अगर चेंज होने वाली है तो आप उसको भी चेंज करवा देना या कर देना, ठीक है। तो अभी आप क्या है कि अभी हम फिर से चलते हैं जो इसके लेदर हैं उसकी तरफ। तो आप देख सकते हो उसको फिर सारा का सारा मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। सारा इसको रिमूव करने के बाद फिर इसका जो न्यू वाला है वो डालूँगा। तो आपके सामने है पूरा का पूरा कि इसकी जो कैसे करनी है फिटिंग, इसके आपने क्या करना है, इसका जो व्हील सिलेंडर है वो भी देख लेना, वो भी कहीं से लीक तो नहीं, ठीक है। वो सारा आपने क्या करना है कि इसमें चेक करना है अगर आप रियर ब्रेक कर रहे हो, क्योंकि अगर एक भी पॉइंट जैसे हैंड ब्रेक वो नहीं अच्छी हो तो आपकी हैंड ब्रेक नहीं अच्छे से लगेगी, वायर जाम होगी तो वो भी टाइट होगी। तो आपने क्या करना है, इन बातों सभी का ध्यान रखना है, तो उसके बाद में ही इसका जो है इसको चेंज करना है। तो अभी आप देख सकते हो इसका जो पूरा का पूरा है, ठीक है दोस्तों। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरे जो है नीचे आ रहा है इसका इंस्टाग्राम का या फिर फेसबुक का लिंक, वो आप उसमें मेरे को फॉलो कर लेना, क्यों तो वहाँ पे भी आप मेरे को डीएम करके पूछ सकते हो कि क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैं पूरा आपको वहाँ पर भी बता दूँगा, ठीक है। तो अभी मैं इसको सारा का सारा जो है मैंने इसका रिमूव कर दिया। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको भी देख लेता हूँ अच्छे से कि ये वर्क कर रहा है। कई बार पता क्या होता है, जो ये जो है ना एडजस्टमेंट वो भी टाइट हो जाती है, तो आपने क्या करना है, इसको भी एकदम से कर लेना कि हाथ से ही ये घूम जाए, तो ये कर लेना। तो अभी आप ब्रेक शू के जो है प्राइस वो देख सकते हो 1645 रुपीज़। तो आप देख सकते हो इतने का है, ये MGP का है, मारुति जेन्युइन पार्ट्स, पूरा का पूरा ये ओरिजिनल पार्ट है, डुप्लीकेट नहीं है, ठीक है। ये ओरिजिनल का है, जो प्राइस है ना वो ओरिजिनल का है। तो अभी इसको मैं निकालता हूँ, तो इसमें देखता हूँ कि क्या क्या है इसमें मिलता है हम जब हम इसको ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हो अभी इसका जो मैंने पॉलीथीन वो वहाँ पे भी MGP लिखा है, मारुति सुजुकी लिखा है, तो ये ओरिजिनल पार्ट है। मैं उसकी पैकिंग बता रहा हूँ आपको कि कैसी है, ठीक है। ये देखिए इसमें मारुति सुजुकी जेन्युइन पार्ट्स, ठीक है, MGP जिसको बोल देते हैं। ये देखिए प्राइस भी आपको मैंने बता दिया कितना है, पार्ट नंबर आप चेक कर लो, अगर यही पार्ट नंबर होगा तो ये ओरिजिनल है। आप जहाँ से स्कैन भी कर सकते हो, इसको स्कैन करके देखोगे तो ओरिजिनल ही अगर होगा तो वहाँ पर स्कैनिंग की आ जाएगी। तो अभी इसको जो मोटाई है वो आप देख सकते हो न्यू वाले की कितनी है, और आपने वो भी देखा था जो घिस गया था उसकी कितनी ज़्यादा कम हो गई थी। तो इसमें जो लेदर है 4 आते हैं, जो ब्रेक शू है ना 4 आते हैं, 2 एक साइड लगेंगे, 2 दूसरी साइड लगेंगे। तो देख सकते हो आप जो इसमें ये पॉइंट है और कुछ भी नहीं है। तो इसको सारा निकालते हैं तो देखते हैं क्या क्या है और भी। तो आप देख सकते हो तो इसमें जो 4 के 4 पूरे के पूरे आपको लेदर दिखाई दे रहे हैं, जिसको हम ब्रेक शू भी बोलते हैं। और साथ में ये 2 लॉक आए हैं, ये लॉक किस काम के लिए ये भी आपको आगे जाकर पता चलेगा कि जिसको हम कहाँ पर फिट करेंगे। तो ये देखिए आप जैसे इसको लगाते हैं ना, इसका जो लीवर होता है हैंड ब्रेक का, तो उसमें ये लगेंगे लोग, वो भी आपको इसमें पता चलेगा कि कैसे इसको निकालना है और कैसे इसको लगाना है। ये देखिए ये ओल्ड वाला है और वो न्यू वाला है। ओल्ड वाला तो अभी हम कर देंगे डैमेज, ठीक है, क्योंकि जब निकालेंगे तो उसमें से ये एक ग्रीस निकली है। ये किसके लिए है, ये जो इसके 6 पॉइंट होते हैं ना ग्रीस करने के, जो हम इसके 6 पॉइंट को ग्रीस करते हैं ब्रेक शू को, तो ये वहाँ पर लगाने के लिए। ये भी देख सकते हो आप KBX के हैं, ठीक है, यानी कि जिसके लेदर थे जो ब्रेक शू थे उससे ही ये उसी कंपनी की ग्रीस भी है। तो आप ऐसे इसकी जो पिन है वो निकाल सकते हो। तो जैसे आपके सामने मैंने इसको पिन को निकाला, तो अभी ये पिन कहाँ पर लगेगी, न्यू वाले में, ठीक है। न्यू वाले में तो बीच में ही आती है, तो ये उसका जो ऊपर वाला है जो लीवर वो लगेगा। लॉक अभी इसका जो है डैमेज हो चुका है, तो ठीक है। अभी हम इसकी जो है पिन वो मतलब कि जो इसके ऊपर जो लगेगा लीवर इसका वो लगाते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो तो इसका लीवर लगाकर उसके बाद में इसकी जो फिटिंग है वो बताएंगे पूरी की पूरी।
तो देखा दोस्तों कितनी आसानी से हमने इसका जो लीवर वो भी लगा दिया, इसका जो लॉक है उसको भी टाइट कर दिया। तो अभी एक और मैं बात आपको बताता हूँ, वो बताना भूल गया। तो आपने क्या करना है कि जो इसका जो लेदर है आप देख सकते हो, एक साइड में तो पिन लगी हुई थी, ठीक है, दूसरे साइड में क्या है, छेद है। तो आपने क्या करना है, जो पिन वाला था उसमें ही ये लीवर लगाना है, दूसरे में तो आप कोशिश मत करना कि ऐसा ना करो कि वह आपने वो पहले वाला उसको निकालने के बाद ये दूसरा लगा दिया। तो आपने क्या करना है, इसको जैसे मैंने बोला था कि इसको भी चेक कर लेना कि हाथ से ये घूम रहा है, ऐसा हो कि कभी ये जाम हो जाते हैं। तो आपने क्या करना है, इसको पहले एकदम से इसको फ्री करना है कि हाथ से ये घूम जाए, तो फिर आपको इसको फिटिंग करना। तो ये तो एकदम सही है, मैंने घुमाकर देख लिया, आसानी से ये लग रहा है, ठीक है। ये देखिए जैसे अभी मैं इसको टाइट कर रहा हूँ जहाँ फिर लूज़ कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हो कितनी आसानी से हो रहा है। तो अगर ऐसे टाइट हो जाता है या लूज़ हो जाता है फिर तो सही है, अगर नहीं हो रहा है ऐसे तो आपने क्या करना है, इसको आप ऑयल से इसको लुब्रिकेशन करके इसको एकदम से फ्री कर देना। तो आप इसको ऐसे लगा देना जैसे अभी मैं लगा रहा हूँ। सब जो फर्स्ट पॉइंट है वो आपने ऐसे ही लगाना है जब लेदर फिट करना है। तो दूसरी साइड पे आपने जिस साइड में लीवर लगाया था ना इसका, वो लगा लेना है। तो वो भी आप देख सकते हो, इसको जो नीचे है ना एक पॉइंट ऊपर होगा, जो यानी कि एक जो छेद है वो ऊपर वाली साइड पे होता है, एक नीचे वाली साइड पे होता है। तो आपने जो नीचे वाली साइड है ना वहाँ पर लगाना है। जैसे अभी आप ध्यान से देख लो, ये देखिए दो छेद है ना, तो आपने नीचे वाले छेद में इसका जो नीचे वाला स्प्रिंग लगाना है और साथ में ये एडजस्टमेंट लगानी है। जो ऊपर वाला छेद है इसमें आपने ऊपर वाला स्प्रिंग डालना है। तो आपको वो भी मैं बताऊंगा कि कैसे। तो अभी देख सकते हो आपका जो ये लेदर है, ये जो एक साइड का वो मैंने ऐसे लगा दिया है। तो आप देख सकते हो ऐसे अभी फिटिंग होगी इसकी। अभी जो इसका ऊपर वाला है, मैंने बोला था ना ऊपर वाले छेद में ये लगेगा स्प्रिंग, तो आपने दोनों साइड से इसको लगा लेना है। तो अभी ये भी लग गया हमारे। अभी क्या हो गए, 2 पॉइंट जो लग चुके हैं, 2 स्प्रिंग लग चुके हैं। तो अभी जो रह गया नीचे वाला, तो नीचे वाला आप इसका साइज़ भी देख सकते हो, थोड़ा सा ये छोटा होता है बड़े वाले ऊपर वाले से, तो थोड़ा छोटा भी होता है और थोड़ा सा ये साइज़ में भी मोटा होता है। तो आपने इसको ऐसे लगाना है। तो इसको लगाने के बाद ये तो हमारा फिट हो गया, ठीक है। तो अभी उसमें कैसे फिट करना है, उसके बाद में हम जो जैसे निकाली थी ना इसकी वायर निकाली थी हैंड ब्रेक की, तो सबसे पहले उसको लगाएंगे। उसको लगाने के बाद में जैसे अभी ये देखिए जैसे लॉक मैंने लगा दिए एकदम। तो आप वायर को मैंने बोला था ना कि वो भी चेक कर लेना। वो भी चेक करने के बाद अभी देखिए जैसे मैं अभी लगा रहा हूँ, ठीक है, ये लग नहीं रहा। तो आप क्या कर सकते हो, जो नीचे वाला है इसको स्प्रिंग को बाहर निकाल सकते हो। तो वो तो मैंने इसलिए आपको पहले बताया था कि ऐसे ही आप बाहर देख लेना। तो आप अभी देख सकते हो ये कट बने हैं ना जो व्हील सिलेंडर में, आप देख सकते हो। तो वहाँ उस कट में आपने इसको बिठाना है, ठीक है, दोनों साइड से। ये भी ध्यान रखना, कई बार पता क्या होता है, हम एक तरफ से दबा देते हैं और फिर जहाँ पे ना ऑयल का प्रेशर होता है वो फिर बाहर निकल जाता है दोनों तरफ से। तो आपने इस बात का भी ध्यान रखना है कि दोनों तरफ से इसको अच्छे से देख कर फिर ही इसको फिट करना है। तो पहले जहाँ पे फिट कर लेना पिन, उसके बाद में ही डालना, पहले तो डलेगी भी नहीं, क्योंकि अच्छे से अभी देखिए मैंने नीचे से भी डाल दी इसको, जो कट के बीच में लेदर, और ऊपर से भी जो है वो हमारे पूरे प्रॉपर हैं, पूरे कट के बीच में है। तो अगर हम एक दूसरे के इधर उधर करेंगे तो कई बार हो सकता है कि ये हमारा जो बूट है उसके ऊपर व्हील सिलेंडर के ऊपर वो भी फट सकता है। तो आपने अभी ऐसे फिट कर दिया, नीचे वाला स्प्रिंग वो भी फिट कर दिया, ठीक है, वो सारा फिट अभी हमारी फिटिंग हो गई। बस अभी क्या है, इसके जो पिन है जो जैसे हमने ये निकाली थी, ठीक है, शुरू हमने क्या किया था, इससे ही यही पहले हमने पिन निकाली थी। तो उसके बाद में ये स्प्रिंग भी, तो ये लॉक होते हैं ऊपर, ये भी आप देख सकते हो। तो पहले हम इसका क्या है, पहले इसको हम पीछे से डालेंगे इसकी जो पिन, उसको डालने के बाद फिर हम इसका जो है स्प्रिंग वो डालेंगे। तो अभी आप देख सकते हो इसका जो मैं स्प्रिंग वो डाल रहा हूँ, उसके ऊपर इसका लॉक डाल रहा हूँ। तो अभी मैं इसको जो प्लायर के साथ इसको प्रेस करूँगा, ये देखिए प्लायर के साथ प्रेस किया और साथ में इसको घुमा दिया। अगर ऐसे लग जाए ठीक है, नहीं तो आप क्या करना है, इसको जो है प्लायर के साथ प्रेस करना और पीछे से पिन को घुमा देना, यानी कि हमारा बस लॉक लगना चाहिए। तो अभी मैं इसको ऐसे क्यों लगा रहा हूँ, मैं ऐसे लिए मार रहा हूँ कि ये फिर से बाहर ना निकल आए। लॉक हमारा एकदम से सही है लगा, तो वो मैं चेक करने के लिए इसको साथ में थोड़ा सा इसको मैं जैसे वो सट बोलते हैं ना, सट लगा रहा हूँ, तो वो इसलिए। तो अभी मैं फिर से देखिए पिन डाल रहा हूँ, पिन डालने के बाद स्प्रिंग, उसके बाद में इसका लॉक, उसके बाद में पीछे से मैंने उसको पकड़े रखा और आगे से इसकी जो प्लायर के साथ इसको घुमा दिया। तो देखिए कितनी आसानी से हमारे जो ब्रेक शू, ब्रेक लेदर, उसकी फिटिंग हो गई।
तो अभी मैं आपको बताया था ना, इसका जो ड्रम था उसमें भी कितने ज़्यादा कट लगे थे। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पीछे से पिन में हाथ भी रखा था। तो ड्रम था तो उसको मैंने कट लगाने के लिए भेज दिया जो खरादिए के पास। तो उसने कट लगाकर मेरे पास ड्रम लेकर आया। तो मैं कट लगाए हुए ड्रम आपको फिट करके बताऊंगा, क्योंकि न्यू वाले जो मैंने इसमें नहीं डाले, क्योंकि मैंने देखी इसकी लिमिट वो थी अभी, तो मैं कट लगा सकता था। जितनी लिमिट बताई होती है ना वो मैं कट लगा सकता था। तो आप उसकी अभी देख सकते हो फिनिशिंग, वो भी आपको मैं बताता हूँ। तो फिटिंग तो आपने लेदर की तो देख ली, अभी कट लगाने के बाद आप इसके जो है ड्रम वो भी देख सकते हो। एकदम जो है हो गए, मतलब पूरे सीधे सीधे। पहले कितनी ज़्यादा इसमें लाइनिंग थी। तो अभी इसको मैं फिर से भी ना थोड़ा सा 0 नंबर का जो एमरी पेपर है ना वो लगा रहा हूँ। वो क्यों 0 नंबर का नहीं, मतलब 1000 नंबर का है। 0 नंबर मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जो बिल्कुल माइनस जाए, ठीक है, कि थोड़ा सा अगर मैं लगा लूँ एमरी पेपर तो ये जो कचरा कुचरा वो भी निकल जाएगा। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ये क्लीन है। तो आप ऐसा करना कि लेदर के ऊपर भी ना थोड़ा थोड़ा लगा लेना, क्योंकि जैसे मेरे हाथ हूथ लगे होते हैं, ठीक है, वो आप देख सकते हो कि जो मैकेनिक है, जैसे कोई भी करेगा, अगर आप कर रहे हो या फिर कोई भी करेगा तो हाथ तो लगेंगे थोड़े गंदे, तो वो लगेंगे तो वो भी क्लीन हो जाएगा। तो फिर ब्रेक में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई स्लिप नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगा। तो आप उसको भी ध्यान रखना, थोड़ा थोड़ा इसको एमरी पेपर जो है एमरी पेपर से क्लीन कर लेना। तो क्लीन करने के बाद अभी इसके जो मैं ड्रम में उसको लगाता हूँ। उसको लगाने के बाद हम इसको घुमा के देखेंगे, ठीक है। ये देखिए, जैसे अभी मैं घुमा कर देख रहा हूँ कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, एकदम सही लगे हुए हैं। तो दोस्तों फिर भी अगर प्रॉब्लम आपको आती है तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। मेरे को पहले आप फॉलो कर लो इंस्टा पे और मेरे फेसबुक अकाउंट पे। तो देखिए कितनी आसानी से इसको मैं लगा भी रहा हूँ और निकाल भी रहा हूँ। इसका मतलब क्या है कि ये एकदम ओके है, इसकी अभी कोई नहीं। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम करे तो आपने क्या करना है, इसकी जो एडजस्टमेंट है उसको आप टाइट या लूज़ कर सकते हो। अभी तो मैंने कुछ भी नहीं इसकी एडजस्टमेंट की, क्यों नहीं की, क्योंकि ये एकदम न्यू थे, तो इसमें कोई एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं थी। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अभी फिर से मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टेक्नोलॉजी के साथ। बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।